यहाँ से बहुत अजीब सी एक आवाज़ आ रही है, मुझे पता नहीं चल रहा है किसकी है, लेकिन बहुत अजीब सी आवाज़ आ रही है, जैसे कोई ठुठुर रहा हो, इस तरीके से कोई आवाज़ आ रही है, रोती हुई आवाज़ आ रही है इस जगह से भाई कसम से। मैं नीचे, मेरी हिम्मत नहीं है कि मैं नीचे जाके दिखाऊं, लेकिन आवाज़ बहुत, फ़ोन में शायद नहीं सुनाई आ रही होगी, लेकिन मुझे लिसनिंग हो रही है कान में, और ऐसे कुछ रोने जैसी आवाज़ आ रही है इसके अंदर से। देखिए आपको आवाज़ नहीं आ रही, लेकिन मुझे हल्की सी आवाज़ आ रही है।